بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد کل کے درس میں ہم نے توحید کے معنی اور اس کے مطلب کی وضاحت شروع کی تھی کہ توحید کہتے کس کو ہیں. میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ علماء نے قرآن کی تمام وہ آیتیں جو توحید سے متعلق ہیں اور احادیث جن میں اللہ تعالیٰ کا حق بتایا گیا ہے، ان تمام کو اکٹھا کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کو سمیٹ کر یوں بتایا ہے کہ بنیادی طور پر تین میدانوں میں یا تین باب میں اللہ تعالیٰ کے حقوق کا خیال رکھنا چاہیے. ایک ہے ربوبیت کا باب، دوسرا ہے اسماء و صفات یعنی اللہ کے نام اور اس کی پاکیزہ صفات، اور تیسری چیز ہے اللہ تعالیٰ کی الوہیت. میں نے بتایا تھا کہ یہ تین الفاظ آپ یاد رکھیں، یاد رکھنا مشکل ہو تو کوئی بات نہیں، اگر اس کا معنی و مطلب جو آ رہا ہے وہ بھی آپ سمجھ لیتے ہیں تو کافی ہو جاتا ہے. ان میں سے جو پہلی بات ہے ربوبیت، اس کی وضاحت میں نے شروع کی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ اہل علم نے اللہ تعالیٰ کے بحیثیت رب کرنے کے جتنے بھی کام ہیں، یعنی وہ رب کی حیثیت سے جو بھی کرتا ہے وہ اس میں اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور ربوبیت سے متعلق جتنے کام ہیں ان میں سے کوئی بھی ایک کام کسی اور کی طرف جانا نہیں چاہیے، یہی اصل توحید ہے. اس کی وضاحت کرتے ہوئے کل میں نے بتایا کہ یہ ربوبیت بنیادی طور پر تین کلمات میں سمیٹی جا سکتی ہے، ایک ہے تخلیق، دوسری چیز ہے ملکیت، اور تیسری چیز ہے تدبیر. کل میں نے تخلیق کی وضاحت کی کہ اللہ ہی خالق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اور کسی چیز کا خالق نہیں، اللہ کے علاوہ ساری کائنات یہ مخلوقات ہیں، یہ سب پیدا ہوئی ہیں اور ان سب کا پیدا کرنے والا اللہ ہے اور صرف اللہ تعالیٰ ہے. نہ ماضی میں کسی نے کسی کو پیدا کیا، نہ حال میں کوئی ہے، نہ مستقبل میں کوئی کسی کو پیدا کر سکتا ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے. یہ بات کل آپ کے سامنے میں نے رکھی. آج ہم اگلی دو باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. میں نے کہا ربوبیت میں پہلا مسئلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق میں اللہ تعالیٰ کو اکیلا جاننا، ماننا، اقرار کرنا. دوسری چیز ہے ملکیت، یعنی مالک حقیقی صرف اللہ تعالیٰ ہے، مالک صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، آسمان و زمین کی تمام چیزوں کا مالک، دنیا اور آخرت کا مالک، دنیا اور آخرت میں جو کچھ ہے سب کا مالک، اور لوگوں کے نفع و نقصان کا مالک، ہر چیز کا مالک صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اور اللہ کے علاوہ کسی کے اختیار میں اللہ نے کچھ نہیں دیا ہے، صرف اللہ مالک ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے پاس کچھ نہیں ہے، کسی کی ملکیت میں کچھ نہیں ہے، اللہ ہی اکیلا مالک ہے. دیکھیے آپ یہ بات جانتے ہیں، دنیا میں انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے مختلف چیزوں کی ملکیت دی ہے. آپ گھر کے مالک ہیں، کچھ پیسے کے مالک ہیں، یا پھر کسی سواری کے مالک ہیں، کچھ جانوروں کے مالک ہیں، لیکن یہ آپ کی ملکیت بھی آپ کی حقیقی ملکیت نہیں. کئی بار آپ کوشش کرتے ہیں اسے بچا لے لیکن بچا نہیں پاتے. کیوں؟ اس لیے کہ حقیقی ملکیت آپ کے پاس نہیں ہے. آپ دکان رکھتے ہیں، کتنے بڑے بڑے بزنس مین ہوتے ہیں، گھنٹوں میں دیوالیہ نکل جاتا ہے، پاپر ہو جانا کہتے ہیں ہماری عام بول چال کی زبان میں، سب کچھ ختم ہو جاتا ہے. وہ نہیں چاہتے کہ ختم ہو، حالانکہ وہ کل تک مانے جاتے تھے اتنے بلین ڈالر کا مالک، اتنے کروڑ کا بزنس کے مالک، اتنی بڑی کمپنی کا مالک اور فلاں کا مالک، لیکن یہ ساری ملکیت ان کے ہاتھ میں ہو کر بھی ان کی نہیں ہے، ان کے ہاتھ میں ہو کر بھی ان کے نہیں ہے. اور ایسے ہی دنیا کے اندر نفع و نقصان کے معاملات بھی دیکھیں، بظاہر ڈاکٹر بیمار کو شفا دینے میں سبب بنتا ہے، لیکن شفا کا مالک ڈاکٹر نہیں، اس کے ہاتھ میں شفا نہیں، وہ مالک نہیں،
हम बोल चाल में बोलते हैं अल्लाह ने इसके हाथ में शिफा रखी, क्या मतलब होता है इसका, यानी अल्लाह ने इसको जरिया बनाया है, इसके जरिए अल्लाह बहुत सारे लोगों को शिफा दे रहा है, लेकिन क्या मिल्कियत शिफा उसके इख्तियार में आ गई, वो मालिक हो गया? नहीं, दुनिया में कोई किसी चीज का मालिक नहीं है, कोई किसी चीज का मालिक नहीं, ना कोई नफे का मालिक है ना कोई नुकसान का। मैं आपको बताऊं जिनका जादू का तज़किरा हम और आप सुनते हैं, और यकीनन इबलीस और उसकी ज़ुर्रियत इंसान के दुश्मन है, वो इंसान का नुकसान करना चाहते हैं, अल्लाह ने उनके बारे में भी कहा वमा हुम बिद्दारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, ये भी खुद अपनी मर्जी से नुकसान पहुंचाना चाहें नहीं पहुंचा सकते, इल्लाई के अल्लाह ताला की इजाजत हो, अल्लाह की तरफ से छूट हो। दुनिया के अंदर यह बात आप मान कर रखिए कि कोई दुनिया में किसी चीज का मालिक नहीं, मालिक हकीकी सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला, और ऐसी मिल्कियत सिर्फ अल्लाह के पास है, अल्लाह के अलावा कोई और ऐसी मिल्कियत रखने वाला नहीं है। यह बड़ा अहम मसला है जिसको हम और आपको अच्छे से समझना चाहिए कि मालिक हकीकी सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला है, अल्लाह के अलावा किसी के पास किसी चीज की मिल्कियत नहीं, नफा की नहीं, नुकसान की नहीं, किसी की मिल्कियत नहीं है। आप यहां समझने की कोशिश करें, कई बार ऐसा होता है लोग ये मानने लगते हैं कि नफा और नुकसान के मामलात अल्लाह ताला ने किसी नबी के हाथ में दे दिए, किसी वली के हाथ में दे दिए, किसी साहेब इख्तियार के हाथ में दे दिए। नहीं, अल्लाह ताला नफा और नुकसान के मामलात किसी के हाथ में नहीं दिया है। आप कुरान अगर पढ़कर देखें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबानी अल्लाह ने कहलवाया قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي نَفْعًا وَلَا ضَرًّا, अल्लाह के नबी आप कह दीजिए पराए तो छोड़ो, मैं ला अमलिकु लिनफ्सी, मेरे अपने नफा और नुकसान और मेरे अपने नफा का या नुकसान का मैं खुद मालिक नहीं हूं, अल्लाह के नबी की जबानी कहलवाया। और जब अल्लाह के नबी किसी चीज में नफा और नुकसान के, खुद के नफा और नुकसान के मालिक नहीं, तो फिर कोई और कहां से मालिक होगा? मालिक सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला, दुनिया हो कि आखिरत हो, मालिक हकीकी सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला है, अल्लाह तबारक व ताला के अलावा कोई और किसी किस्म की मिल्कियत नहीं रखता है। इस चीज को हमें समझना पड़ेगा कि अल्लाह तबारक व ताला के अलावा कोई और मालिक नहीं है, का मतलब यह कि हकीकत में नहीं है, सब उसके हाथ में, सब अल्लाह ताला के हाथ में, किसी और के पास कुछ नहीं अल्लाह ताला ने रखा। सूरह आले इमरान की आयतें अभी आपने पिछली तरावियों में, सुरावी की पिछले अय्याम में, तरावी में आपने सुनी, अल्लाह ने फरमाया कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, कुल अल्लाह के नबी आप कह दीजिए मालिकल मुल्क, हर किस्म की मिल्कियत के मालिक, यानी हर किस्म की बादशाहत और हर किस्म की मिल्कियत के मालिक, यानी मतलब यह हुआ कि आप और हम सब जो है जिन चीजों के मालिक हैं उनका भी मालिक असल में अल्लाह ताला है, अल्लाह ही है जिसकी मिल्कियत हकीकी है, बाकी हम सब तो दुनिया में जरिया हैं, सबब हैं, लेकिन हमारे इख्तियार में होकर भी बसा औकात चीजें हमारे इख्तियार में नहीं होती। मालिकल मुल्क, हर किस्म की बादशाहत के मालिक, तुतिल मुल्क मन तशा, तू जिसे चाहे बादशाहत देता है या तू जिसे चाहे मालिक बनाता है, वतंजुल मुल्क मिम्मन तशा, और जिससे चाहता है बादशाहत छीन लेता है, मिल्कियत छीन लेता है। मालूम क्या हुआ, किसी को किसी चीज का मालिक बनाना या किसी से किसी चीज की मिल्कियत छीन लेना, यह किसकी सिफत है? यह सिर्फ अल्लाह ताला की है, सिर्फ अल्लाह ताला की है। इसीलिए अल्लाह कहा कि तू तिल मुल्क, तू देता है, वह तंज, तू छीनता है, अल्लाह के अलावा कोई देने वाला नहीं, अल्लाह के अलावा कोई छीनने वाला नहीं, यह सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला। इसीलिए देखो आज हमारे मुसलमानों का बहुत बड़ा मसला ये, वो अंबिया के मुकाम का मतलब, औलिया के एहतराम का मतलब, फरिश्तों की बुजुर्गी का मतलब लोग क्या समझते हैं, वो ये समझने लगते हैं कि वो मालिक हो गए। नहीं, कोई मालिक नहीं होते, कोई मालिक नहीं, वो अल्लाह है सिर्फ, मालिक हकीकी वही है। और आगे कहा वह तो इज्जु मन तशा, इज्जत का हाथ मालिक भी तू ही है, इसलिए कि अल्लाह ताला ही के पास इज्जत है, वही देता है इंसान को। वह तुजिल्लु मन तशा, तू जिसे चाहे जलील करता है, बियदिकल खैर, तेरे ही हाथ में
खैर के सारे मामलात हैं, और तफसीर में कहा जाएगा खैर और शर के सारे मामलात तेरे ही हाथ में हैं। खैर हो के शर हो, सबका मालिक कौन है? सिर्फ अल्लाह है। नफा हो के नुकसान हो, मालिक कौन है? सिर्फ अल्लाह। बीमारी हो के शिफा हो, मालिक कौन है? सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला। औलाद देना है, नहीं देना है, मालिक कौन है? सिर्फ अल्लाह तबारक। अल्लाह ताला के अलावा कोई और नहीं है। आपको मालूम है कुरान मजीद में इतने प्यारे अल्फाज में, इतने वाजे अल्फाज में अल्लाह ने यह मसला बताया। अल्लाह ने कहा कुल मन बियदिही मलकूतु कुल्ली शै। अल्लाह के नबी आप इन लोगों से पूछिए वो कौन है जिसके हाथ में मलकूतु कुल्ली शै, हर चीज की मिल्कियत है, वो कौन है, हर चीज का मालिक हकीकी कौन है? वह युजीरो वला युजारो अलैहि। वह दूसरों को पनाह देता है, उसके मुकाबले में कोई पनाह नहीं दे सकता। ऐसा कौन है, ऐसा मालिक साहिब इख्तियार कौन है? अल्लाह ने कहा सयकुलूना लिल्लाह। ये मुश्रिकीन है ना, ये भी कहेंगे नहीं नहीं ये सब तो सिर्फ अल्लाह ही के पास, अल्लाह ही मालिक हकीकी है, अल्लाह ही मालिक हकीकी है। अल्लाह ने कहा कुल फअन्ना तुसहरून। अगर ये मानते हो तो फिर कौन तुम पे जादू कर जाता है कि फिर जाकर अपने माबूदों के पास मांगने लगते हो, उम्मीदें लगा लेते हो, उनसे अपनी तवक्कुआत रख लेते हो, डरने भी लगते हो। ये कहां से, कौन सा जादू तुम पे चल जाता है? फअन्ना तुसहरून, कहां से तुम पर जादू का जादू चल जाता है, कहां से तुम पर जादू हो जाता है, ये दिमाग तुम्हारा कैसे फिर जाता है? यानी ये आयत अगर आप और हम समझे ना, इतने प्यारे इतने वाज़े अल्फाज में अल्लाह ने सिखा मन भी यदि ही मलकूतु कुल्ली शै, हर चीज की मिल्कियत किसके हाथ में? अल्लाह ने कहा वो खुद भी कहें अल्लाह ही के हाथ में। कहा जब मानते हो तो फिर इधर उधर क्यों होते हो? आपको मालूम है मक्का के मुशरिकीन एक बात कहते थे, और मक्का के मुशरिकीन से पहले हमारे अपने बाज मुसलमानों की बात मैं आपको कह दूं, फिर मक्का के मुशरिकीन की तरफ आता हूं। हमारे बाज मुसलमान एक गलत फहमी कशे, वो कहते हैं क्या मालूम भाई, सब कुछ तो अल्लाह ही के मालिक अल्लाह ही है, सब कुछ का मालिक अल्लाह ताला ही है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला के देने पर वली भी मालिक है, नबी भी मालिक है, सब मालिक है। सुभान अल्लाह, आप ये बात देखो अल्लाह ताला ने कितने प्यारे अंदाज में आपको बताया। अगर ऐसा मसला है कि अल्लाह मालिक हकीकी है, फिर अल्लाह ताला ने नबी को दुनिया का इख्तियार दे दिया, वली को दुनिया का इख्तियार दे दिया, औलाद देने का इख्तियार दे दिया, बीमारी या शिफा देने का इख्तियार दे दिया। अगर ये माना होता कुरान में अल्लाह बताता ना इसको, अल्लाह ने नहीं बताया। अल्लाह ने यह कहा बियदिही कुल बियदिकल खैर, खैर और शर के सारे मामला तेरे ही हाथ में। मन बियदिही मलकूतु कुल्ली शै, वो कौन है जिसके हाथ में हर चीज की मिल्कियत है? मक्का के मुशरिक भी यही कहते थे। वो क्या कहते थे मालूम है? वो आकर अपने माबूद की इबादत करते, वो कहते क्या थे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हम तलबिया हज में करते कहते ना, वो भी हज में तलबिया कहते कहते लब्बैक हाजिर हूं, ऐ मेरे रब मैं हाजिर हूं, लब्बैक ला शरीक लक, मैं हाजिर हूं तेरे साथ कोई शरीक नहीं, इल्ला शरीकन हु अलक। यहां से उनका तलबिया चेंज हो जाता, तब्दील हो जाता, कहते हां एक पार्टनर है, एक शरीक है। होता क्या था असल में, अरब में एक एक कबीले का एक एक बुत था। हिंदुस्तान वालों को समझने में आसानी होती इसलिए कि आप जानते हैं मने देवरों कहते हैं हमारे पास कन्नड़ में। हर आदमी सारे खुदाओं को मानता है लेकिन अपने घर का एक खुदा होता है, उसके अपने घर का एक खास जो है माबूद होता है। वैसे अरब के कबीलों का अपना अपना एक एक खुदा होता था। तो ये कहते ये थे देख तेरे साथ तेरे बराबर का कोई नहीं, तेरे बराबर का कोई नहीं, हां तेरे साथ ऐसा एक शरीक है कि उसकी मिल्कियत उसके कंट्रोल में जो कुछ है वो तेरे कंट्रोल ही में है, यानी तेरे मुकाबले में कंट्रोल रखने वाला कोई नहीं, लेकिन तेरे दीशे तेरी मिल्कियत के बाद मिल्कियत रखने वाले ये हमारे माबूद हैं। अल्लाह ने उनको मुशरिक कहा। क्यों? उन्होंने वो जो मिल्कियत अल्लाह ही मालिक है वाला जो वाली जो बात थी ना, उसे अल्लाह के बराबर नहीं माना, लेकिन अल्लाह ताला के बाद उसी किस्म की कुछ मिल्कियत, नफा नुकसान के मालिक, बीमारी और शिफा के मालिक, खैर और शर के मालिक उन्होंने अपने माबूदों को भी बना लिया। अब जैसे लोग कहते हैं ना अल्लाह के देने पर देता है, वली अल्लाह के देने पर देते हैं, नबी अल्लाह के देने पर देते हैं, इख्तियार उनको भी है, अल्लाह के इख्तियार देने पर है,
یہ دیکھو یہی مقیدہ تو مشرکین رکھتے تھے، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ اللہ نے ان کو مشرک قرار دیا۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ ایمان ہمارا ہونا چاہیے کہ اللہ ہی ہر چیز کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کوئی نہیں، اور مقابلے میں تو دور کی بات، جو ملکیت اللہ کی اس میں سے کوئی کسی درجے میں کسی کے پاس نہیں۔ میں نے کہا نا، دنیا کی جو ظاہری چیزیں، یہ بیماری، شفا، نفع و نقصان، یہ تو بہت بڑی باتیں ہیں۔ میں نے کہا یہ جو مال ہمارے ہاتھ میں ہے، یہ ہمارے ہاتھ میں ہو کر بھی پوری طرح ہمارے ہاتھ میں نہیں، اسی لیے آدمی ڈرتا ہے آج ہے کل نہیں رہے گا، آدمی حفاظت کرتا ہے اپنے گھر کی، اپنے دکان کی، کاروبار کی، مکان، پھر بھی آدمی گنواتا ہے، ڈوبتا ہے، ابھرتا ہے، مارکیٹ میں کبھی نیچے جاتا ہے، کبھی اوپر آتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ ہی مالک حقیقی، یہ ہے اللہ تعالیٰ کو رب ماننے کا دوسرا بڑا اہم معنی، کہ اللہ ہی کو مالک مانا۔ اور مالک کس چیز کا؟ ہر چیز کا۔ آپ دنیا میں جو چیز بھی دیکھتے ہیں، پیدا بھی ہر چیز کو اسی نے کیا ہے، اور ہر چیز کا مالک بھی وہی ہے۔ اور اس کے بعد تیسری چیز ہے، اور بڑی اہم چیز ہے، اور وہ چیز کیا ہے؟ تیسری چیز یہ کہ تدبیر بھی اللہ تعالیٰ کی۔ تدبیر کس کو کہتے ہیں؟ تدبیر کا مطلب ہوتا ہے سسٹم چلانا، نظام چلانا۔ یہ جو سورج کو نکالتا ہے، شام میں ڈوبوتا ہے، غروب کرواتا ہے، وہ جو چاند کو طلوع کرواتا ہے پھر غروب کرواتا ہے، وہ جو ستاروں کو طلوع کرواتا ہے غائب کرواتا ہے، یہ جو سمندروں کو آباد رکھے ہوئے، ہوائیں چلاتا ہے، کھیتیاں اگاتا ہے، بارش برساتا ہے، یہ جو دنیا کو سارا رزق دیتا ہے، دنیا کے سارے خیر و شر کی یہ جو چلتی رہتی ہے جنگ، کبھی خیر غالب آ رہا ہے، کبھی شر غالب آ رہا ہے، کبھی یہ ترقی کر رہا ہے، کبھی اس کو زوال ہو رہا ہے، کبھی یہ قوم اوپر اٹھ رہی ہے، دوسری قوم نیچے اٹھ رہی ہے۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، دنیا کے بڑے سے بڑے مسئلے سے لے کر معمولی سے پتا بھی اپنی جگہ سے حرکت کرتا ہے نا، یہ تدبیر صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ کائنات کا کوئی مسئلہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی مرضی سے نہیں چلتا ہے، کسی کا کوئی اختیار نہیں، یہ تدبیر صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ آپ اس کو ایسے سمجھ لیں، ہر چیز کا پیدا کرنے والا اللہ ہی ہے، ہر چیز کا مالک بھی اللہ ہی ہے، اور ہر چیز کے سسٹم اور نظام کو چلانے والا بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ آپ دیکھو دنیا میں سب سے زیادہ با اختیار انسان نظر آتا ہے نا، بھئی ہر آدمی کو اپنی مرضی ہے نا، اپنی مرضی سے حرکت دے رہے ہیں، ہاتھ اٹھا رہے ہیں، یہ ہاتھ اٹھاؤ رکھ رہے ہیں، بولنا چاہ رہے ہیں بول رہے ہیں، رکنا چاہ رہے ہیں رک رہے ہیں، بیٹھے ہیں بیٹھے ہیں، آدمی حرکت کر رہا ہے نا، سب سے زیادہ با اختیار انسان نظر آتا ہے نا۔ اللہ نے اس انسان کے بارے میں کیا کہا؟ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، تم بھی کوئی چیز نہیں چاہ سکتے جب تک رب العالمین نہ چاہے۔ چلتی کس کی ہے؟ صرف اس کی چلتی ہے۔ ہم لاکھ چاہیں لیکن ہماری مرضی کی، اس کی موافقت اللہ کی مرضی سے نہ ہو، یعنی اللہ کی اجازت سے نہ ہو، کچھ نہیں ہو سکتا دنیا کے اندر۔ سارا نظام کون چلاتا ہے؟ صرف اللہ تعالیٰ چلاتا ہے۔ ہر چیز کو پیدا اسی نے کیا، ہر چیز کا مالک وہی ہے، اور ہر چیز کا نظام اور سسٹم سب چلاتا وہی ہے۔ میں نے کہہ دیا نا آپ کو، اس پوری دنیا کو وجود ملا کے پوری دنیا کا نظام چلانا، ایک ایک اگر آپ غور کریں گے نا، صرف ایک مسئلے پہ غور کر لو، ہر صبح ہر مخلوق کو اس کو پیٹ بھر کھلانے والا وہی ہے، کیا غضب کا جو ہے اس کی صفت ہے، کیسا وہ رزاق ہے۔ آپ سوچو ساری مخلوقات کو، ساری مخلوقات کو ان کی اپنی مرضی کے مطابق کھلاتا پلاتا ہے، یہ تدبیر کس کی ہے؟ صرف اس کی ہے۔ بیماریاں دیتا ہے، شفا دیتا ہے، نفع دیتا ہے، نقصان دیتا ہے، اوپر اٹھاتا ہے، نیچے گراتا ہے، ترقی دیتا ہے، زوال کی طرف ڈھکیلتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے۔ میں نے کہا بڑے بڑے حوادث، بڑے بڑے معاملات، بڑے بڑے فیصلے قیامت بھی وہی لائے گا، اور قیامت کا دن انصاف کا قائم بھی وہی کرے گا۔ بڑے بڑے معاملات سے لے کر معمولی پتا بھی اپنی جگہ سے حرکت کرتا ہے، کس کی تدبیر ہے؟ صرف اللہ تعالیٰ کی۔ یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پہ توحید۔ دیکھو بہت سارے ہمارے لوگ بڑی غلط فہمیوں کا شکار ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، کچھ کرامات اولیاء کی سناتے ہیں آپ کو۔ مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے ایک کرامت ذکر کر دیتا ہوں، ایک کرامت ذکر کر دیتا ہوں، آئندہ تفصیل سے آئے گی بات، لیکن یہاں مسئلے کو سمجھنے کے لیے صرف بتا دیتا ہوں۔ انبیاء اولیاء کی کرامت کے طور پہ بتاتے ہیں، مثال کے طور پر حضرت
सफीना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम थे, जंगल में भटक गए। ये सही सनद से साबित वाकिया बता रहा हूं, कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं। जंगल में भटक गए, अचानक क्या देखते हैं कि सामने शेर खड़ा है, सामने शेर खड़ा है। हजरत सफीना ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि ए अबुल हारिस, अरबी जबान में शेर के जो अलकाब हैं उनमें से लकब या नाम है उनमें से कुनियत जो है अबुल हारिस कहा जाता, अबुल हारिस शेर को कहा जाता है। कहा ए अबुल हारिस, मैं नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा में से हूं, उनके लश्कर से भटक गया हूं। उनकी यह आवाज सुनकर शेर ने दुम हिलाई और एक तरफ चलने लगा। हजरत सफीना उसके साथ साथ चलने लगे, शेर आगे आगे, हजरत सफीना पीछे पीछे चल रहे हैं। चलते चलते कहां पहुंचते हैं? जंगल के किनारे एक आबादी के करीब आते हैं, किनारे आते हैं। हजरत सफीना देखते हैं थोड़ी दूर पर लश्कर पड़ाव डाले हुए हैं, शेर पलटकर इनकी तरफ देखता है, जंगल में वापस चला जाता है। ये करामत है, हजरत सफीना की करामत। अब इस करामत का मतलब क्या यह है कि हजरत सफीना को अल्लाह ने यह इख्तियार दे दिया था कि अपनी मर्जी से शेर को उठो बोले तो उठे, बैठो बोले तो बैठे, साहिब इख्तियार हो गए थे? नहीं, असल में होता यह है कि हमारे समाज में करामतें सुना सुनाकर लोग गैर शूरी तौर पर अल्लाह ताला की मिल्कियत और अल्लाह ताला के तदबीर के मामलात गैरुल्लाह के हाथ में देने की तरफ आ जाते हैं। भाई वली इतने पहुंचे हुए हैं कि वो ये करामत उनकी थी तो फिर क्या वो हमें नफा नुकसान के मालिक नहीं हो सकते? लोगों को शुबा होने लगता है। याद रखो, करामत औलिया के हाथ सरजद होती है लेकिन इसके बावजूद वो साहिब इख्तियार नहीं हुआ करते। एक मिसाल मैं आपको दूं, हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में एक वाकिया बड़ा मशहूर है। अहले इल्म के दरमियान इसके सिलसिले में इख्तिलाफ है कि वाकिया साबित है कि नहीं। मैं ये बात कह रहा हूं, अगर ये वाकिया साबित है तो एक अच्छी मिसाल आपके सामने। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक लश्कर भेजा और उसके जो सिपा सालार थे उनका नाम था सारिया, जो सिपा सालार थे कमांडर थे उनका नाम सारिया था। वो लश्कर गए, जमाना हुआ, एक दिन जुमा का खुतबा हजरत उमर मिंबर पर दे रहे हैं, देते देते खुतबे के दौरान अचानक एक जुमला कहते हैं। वो क्या जुमला? या सारिया अल जबल, या सारिया अल जबल, ए सारिया पहाड़ की तरफ पना ले लो, ए सारिया पहाड़ की तरफ पना ले लो। बीच में दो जुमले बोले और फिर खुतबा जारी रखते हैं। एक तो सहाबा को ताज्जुब की ये बीच में ये सारिया अल जबल क्या हो गया, जो मौजूद थे मस्जिद में। अल्लाह का करना ये हुआ कि वहां से लश्कर जब वो वापस लौट कर आया तो उस लश्कर ने यह बात बताई कि बिल्कुल उसी दिन जिस दिन यहां जुमा में खड़े होकर हजरत उमर ने ये आवाज दी ना कि ए सारिया पहाड़ की तरफ पना लो, कहा कि हम जंग में थे, करीब था कि हम शिकस्त खा जाते कि अचानक हमें उमर की आवाज सुनाई दी, उमर की आवाज सुनाई दी। आवाज सुनाई देने के साथ हमने उमर की बताई हुई तदबीर पे अमल किया, यानी लश्कर पहाड़ की तरफ चला गया, शिकस्त खाते खाते बच गए, अल्लाह ने बचा लिया और हम कामयाब हो गए। यह हजरत उमर की करामात में शुमार की जाती है। इसके बताया ना कि इसके साबित होने ना होने में अहले इल्म के दरमियान इख्तिलाफ है, लेकिन अगर यह साबित है तो यहां से एक मसला आप समझिए। अब एक तो यह कि हजरत उमर यहां मक्का मदीना में मिंबर रसूल पे खड़े हैं, जंग किसी और इलाके में चल रही, वहां क्या चल रहा है वो कैसे दिखाई दे गया, कैसे दिखाई दे गया। और दूसरी तरफ यह कि हजरत उमर यहां से आवाज देते हैं तो इनकी आवाज कहां पहुंच गई, वहां लश्करियों को सुनाई दे गई। ये उनकी करामात है। तो क्या इसका मतलब यह है कि हजरत उमर सारी गैब की चीजें देखते थे? देखिए असल में गलती कहां होती है, लोग ये जो मिल्कियत गैरा को गैरुल्लाह को दे देते हैं, दुनिया में तदबीर का इख्तियार दो गैरुल्लाह को देते हैं, करामतों का सही माना ना समझने की वजह से। करामतें बरहक होती लेकिन करामत से जो माना लोग लेते हैं ना, यहां गलती करते हैं। कैसी गलती, देखो मैं बताता हूं। अब ये वाकिया पढ़कर कोई आदमी कहे हजरत उमर के सामने सारी दुनिया खुली रहती थी, वो रहते मदीना में थे लेकिन दुनिया के किसी भी कोने को देख सकते थे, ये गुमराही है। क्यों गुमराही है? आपको मालूम है हजरत उमर इब्न खत्ताब अपनी खिलाफत के दौर में एक गुलाम, अपने गुलाम को साथ में लेकर मदीने की गलियों में घूमते रहते थे, मदीने की गलियों में घूमते रहते थे अपने रियाया के हालात जानने के लिए।
आप मुझे बताओ, हजरत उमर की इस करामत का मतलब यह था कि हजरत उमर सारी दुनिया को देख सकते थे या दूर दराज चीजें देख सकते थे, तो क्या घर बैठे मदीने की गलियों में क्या हो रहा है नहीं देख सकते थे? क्या जरूरत थी मदीने की गलियों में घूमने की? रात रात भर अपने गुलाम को लेकर हजरत उमर घूमा करते थे। मसला असल में होता क्या है कि ये जो मसला है, अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही सारी तदबीर सारा निजाम चलाता है। इस मसले को समझने में लोग कहां गलती करते हैं? लोग गलती ये करते हैं कि जो करामात होती है ना, करामात की बुनियाद पे कहते हैं हजरत उमर तो फिर तो गैब दान थे, सारे गैब को जानते थे। ये गलत हो जाती है बात, ये बात गलत हो जाती। मैं आपको बताना चाहता हूं, देखें अल्लाह तबारक व ताला तदबीर सिर्फ अल्लाह ताला की, अल्लाह कायनात का निजाम कैसे चलाता है। अल्लाह ने फरमाया इन्नमा अम्रुहु इदा अराद शैयन अन यकूल लहू कुन फयकून। अल्लाह जब किसी चीज का इरादा करता है तो सिर्फ ये कहता है हो जा, वो चीज हो जाती है। ये अल्लाह की तदबीर है। लेकिन इसके बावजूद भी अल्लाह ताला कई बार लफ्ज कुन से सारे फैसले नहीं करता, कई मरतबा अल्लाह ताला दूसरे जराए से काम, अपनी दुनिया का निजाम, अपनी कायनात का निजाम अल्लाह चलाता है। अल्लाह ने जमीन आसमान को जब बनाने की बात आई, छह दिन में अल्लाह ताला ने जमीन आसमान को बनाया। हालांकि अल्लाह चाहता वही कुन कह जाता, उसी कुन हो जा कहने पे सारी कायनात बन जाती, लेकिन अल्लाह की हिकमतें कि अल्लाह ने ऐसे बनाया। वैसे ही अल्लाह ताला ने क्या किया, दुनिया का निजाम चलाने के लिए बहुत सारी जिम्मेदारियां फरिश्तों को दी। इनमें कुछ बारिश बरसाने वाले फरिश्ते, कुछ फरिश्ते जो है रूह, माफ कीजिए, रूह निकालने वाले फरिश्ते, कुछ फरिश्ते वही लेकर आने वाले फरिश्ते, कुछ फरिश्ते लोगों की हिफाजत पर मामूर फरिश्ते, कुछ फरिश्ते बंदों के आमाल लिखने वाले फरिश्ते, कुछ फरिश्ते बंदों की किस्मत लिखने वाले फरिश्ते। फरिश्तों को अल्लाह ने काम लिखा है। आज आप एक बात समझो, कायनात के इस पूरे निजाम को चलाने वाला अल्लाह ही है, लेकिन अल्लाह ताला चाहे तो अपने कुन से हो जा कहे तो हो जा सकता है, और अल्लाह चाहे तो फरिश्तों से अपने मखलूकात से काम लेता है। लेकिन बस अल्लाह जो समझना है वो ये कि जिन मामलात में अल्लाह फरिश्तों से काम ले रहा है, क्या फरिश्ते उसमें साहिब इख्तियार हो गए? क्या फरिश्ते अपनी तदबीर चलाते हैं? क्या फरिश्तों की अपनी मर्जी चलती है? क्या वो साहिब इख्तियार हैं? नहीं, वहां भी वो अल्लाह ताला के हुक्म ही के पाबंद है। वो काम करके भी तदबीर उनकी नहीं है, सिस्टम वो नहीं चला रहे, काम कर रहे हैं, अल्लाह के हुक्म ही से वो बारिश बरसा रहे हैं, अल्लाह के हुक्म ही से रूह कब्ज कर रहे हैं, अल्लाह के हुक्म ही से आयतें लेकर उतर रहे हैं। हजरत जिब्राइल ने कहा वमा नतनज़्ज़लु इल्ला बि अम्री रब्बिक। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा काफी दिनों से हजरत जिब्राइल नहीं आए, वक्फा ज्यादा हो गया। जब वो आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा जिब्राइल काफी दिन हो गए, तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ये वही लेकर आए वमा नतनज़्ज़लु इल्ला बि अम्री रब्बिक। हम ये जो वही लेकर आते हैं ना, ये हम अपनी मर्जी से नहीं आ सकते, बि अम्री रब्बिक आपके रब के हुक्म ही से हम उतर के आते। आप देखो जिनको अल्लाह ने इख्तियार, जिनको अल्लाह ताला ने निजाम चलाने में जिम्मेदारियां दी, वो साहिब इख्तियार नहीं है। तदबीर वहां भी किसकी है? अल्लाह ही की है। तो हमारे अपने लोग औलिया को, अंबिया को, दूसरों को ये कहते हैं ये साहिब इख्तियार हो गए, नहीं अल्लाह के बंदो। ये इख्तियार किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के पास है। मुख्तसर मैं ये कहना चाहता हूं कि अल्लाह ताला का हक क्या है? पहला हक है हक रुबूबियत, हक रुबूबियत। हक रुबूबियत में सबसे पहली तीन बातें आप याद रखें, उसी ने पैदा किया हर चीज को, वही हर चीज का मालिक है, मेरा और आप सबका, और मेरी और आपकी दुनिया आखिरत के सारे मामलात का, बल्कि कायनात के जर्रे जर्रे का खालिक वही, तो कायनात के जर्रे जर्रे के तमाम खैर और शर का मालिक वही है, और वही तदबीर भी करता है, वही निजाम भी चलाता है। अल्लाह ताला के अलावा कोई और नहीं चलाता। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने इस सिलसिले में भी, तदबीर के सिलसिले में भी कई मुकामात पे अल्लाह ताला ने बताया कि तदबीर सिर्फ अल्लाह ताला की है। मैं आपके सामने सूरह यूनुस की आयत पढ़ूं। अल्लाह ने फरमाया कुल मन यरज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्ध अम्मन यमलिकु समअ वल अबसार वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित वयुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य वमन युदब्बिरुल अम्र। अल्लाह के नबी आप जरा पूछिए कौन है जो तुम्हें आसमान और जमीन से रिज्क देता है,
कौन है जो तुम्हारी समातों और बसारतों का मालिक है, कौन है जो मुर्दे से जिंदे को और जिंदे से मुर्दे को निकालता है, वमई युदब्बिरु अल-अम्र, कौन है जो सारे मामलात की तदबीर करता है, सारा सिस्टम चलाता है। अल्लाह ने फरमाया फसयकुलून लिल्लाह, ये मुशरिक भी कहेंगे कि ये सब अल्लाह ही करता है। अल्लाह ने फरमाया फकुल अफला तत्तकून, जब ये मानते हो तो फिर अल्लाह ताला का डर नहीं होता गैरुल्लाह को ये सब देने के लिए, गैरुल्लाह के बारे में नफा और नुकसान के मामला जोड़ लेने में तुम्हें अल्लाह ताला का डर नहीं आता, बचते नहीं तुम अल्लाह ताला के गजब से बचना नहीं चाहते। आप कुरान पढ़कर देखेंगे अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार का युदब्बिरुल अम्र मिनस समा इलल अर्द, अल्लाह ताला आसमान से जमीन तक के मामलात की तदबीर करता है। अल्लाह ताला ने मुकर्रर का तदबीर भी सिर्फ अल्लाह ताला की है। मुख्तसर तौहीद के मफहूम में सबसे पहली बात याद रखें, तखलीक उसी की, मिल्कियत उसी की, तदबीर भी उसी की, हर चीज को उसी ने पैदा किया, हर चीज का मालिक वही है और हर चीज का चलाने वाला, उसके तमाम मामलात को आगे पीछे करने वाला बस वही है। ये अगर बंदा माने तो अल्लाह की रुबूबियत में तौहीद को उसने तस्लीम किया। इनमें से कोई एक चीज भी अगर गैरुल्लाह को देता है वो रुबूबियत में शिर्क कर रहा है, अल्लाह की रुबूबियत का कुछ जुज कुछ हिस्सा निकालकर गैरुल्लाह को दे रहा है। यह है तौहीद की पहली बुनियाद जिसे हम और आप तौहीद रुबूबियत कहते हैं। हाजीन गिरामी वक्त चूंकि काफी ज्यादा हो रहा है इसलिए आज मैं यहीं अपने आप को रोक लेता हूं, कल इंशाअल्लाह तौहीद की अगली किस्म यानी तौहीद अस्माओ सिफात समझेंगे और ये अस्माओ सिफात आपको तौहीद और शिर्क का फर्क समझाएगी और यह भी समझाएगी कि हमारे अपने जो मुसलमान कलीमा को मुसलमान है उनके अंदर शिर्क कहां से आ रहा है, ये अस्मा और सिफात की बात भी आपको समझ में आएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को अल्लाह ताला की तौहीद को समझने की तौफीक अता फरमाए और उसी के मुताबिक खुद की और अपने समाज की इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।